क्या आपने कभी बेहतर नींद के लिए माउथ टेपिंग के बारे में सोचा है? मैंने इसे खर्राटों के लिए आजमाया और मेरा सूखा मुंह बहुत बेहतर हो गया। क्या आप अक्सर अपने मुंह से सांस लेते हैं? ये मदद कर सकता है, लेकिन गंभीरता से पहले सुनिश्चित करें कि आप अपनी नाक से ठीक से सांस ले सकते हैं। यदि नहीं, तो इसे आजमाएं नहीं। कुछ भी नया शुरू करने से पहले हमेशा अपने डॉक्टर से बात करें। ये समझदारी है। यह वीडियो ग्लोबल मेंस वेलनेस द्वारा प्रस्तुत किया गया है, जो आपका 24 घंटे 7 दिन एआई स्वास्थ्य विशेषज्ञ है। अब आपको पारंपरिक चिकित्सा विजिट्स से जुड़ी लागत, इंतजार या असहज बातचीत के बिना कुछ ही सेकंड में कंसर्ट स्तर के उत्तर ऑन डिमांड मिल सकते हैं। हफ्तों का इंतजार नहीं करना पड़ेगा। अपनी सेहत पर कभी भी कहीं भी नियंत्रण रखें। आज ही globalmenswellness.com पर जाएं और अपनी फ्री ट्रायल शुरू करें।